सरकार ने बड़ी एक अच्छी योजना, बड़ी अच्छी व्यवस्था की है, जो कि प्रभु श्री रामचंद्र जी और योगी महाराज हमारे देश के उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री, जो कि हिंदू विरोधी कट्टर कहने जाने वाले, जो कि राम प्रभु के सभी भक्त हैं, उसके बाद उन्होंने पूरी तरीके से ये झंडा लहराया है। ये देखिए, हर हर मोदी, हर हर घर मोदी। अब उन्होंने लहराया है ये झंडा कि जय श्री राम का नारा उन्होंने घर घर लहरा दिया है। पूरे देश में हड़कंप मचा हुआ है। अब पूरे देशवासी वहाँ पे आपके साथ पहुँच रहे हैं। आप सब भक्तों से, सभी से भक्तों से गुजारिश है, आप सभी भक्त वहाँ पहुँचने का कष्ट करें। सभी भक्तों से निवेदन है, वहाँ पे हाथ जोड़कर प्रभु की प्रार्थना करें, प्रभु के स्थान में विराजमान हो।